एक सादर प्रणाम। आज मैं एक वीडियो लेकर के आ गया हूँ। इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं जल नीति का अभ्यास बताऊंगा। जल नीति का अभ्यास करने से हमारे लिए क्या क्या रोगों से छुटकारा पाते हैं, पूरा वीडियो को देखें और पूरा जानें कि किस किस रोग से हमारा निजात है। तो इस वीडियो में जल नीति का अभ्यास एक वो अभ्यास है जिससे अपने हम ब्रेन की सफाई करते हैं, नासिका की सफाई करते हैं, दिमाग की सफाई करते हैं। यानी कि अपने आज का मौसम बदल रहा है और मौसम के अनुसार हमारी बॉडी का संतुलन भी बिगड़ रहा है। उस संतुलन को बनाए रखने के लिए जो हमारे लिए सर्दी जुकाम खांसी आवाज़ बदलना, ये बहुत सारी समस्या हैं, आंखों की रोशनी तक जाती है, क्योंकि ये गंभीर समस्या है और गंभीर सामान्य समस्या से लेकर के गंभीर समस्या का रूप ले लेती हैं। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए हमने एक अभ्यास करेंगे जल नीति का। और जल नीति का अभ्यास समझना है, पहले करना क्या है, क्या क्या लेना है, समझना है। सबसे पहले आपको, अगर आप किसी ऐसी जगह कर रहे हैं, खुले में कर रहे हैं तो कोई बात नहीं। अगर ऐसी जगह कर रहे हैं जहाँ पानी का निकास नहीं, तो पहले कोई बाल्टी वगैरह ले लें, जिससे कि अपने उसको नीचे लगा लें और जो पानी गिरेगा नासिका से होते हुए वो देखें। दूसरा, पानी को करीबन 1 लीटर पानी आप लेंगे, गुनगुना बॉयल करके हल्का हल्का पानी को रख लें। और एक पोर्ट होगा, पोर्ट के माध्यम से ये जो पोर्ट है इसको हम नासिका से लगाएंगे और नासिका से पानी उसके अपोजिट नासिका से निकालेंगे, तो हमारा ब्रेन में जो कचरा जमा हुआ है वो एकदम साफ होगा, क्लीन होगा। मस्तिष्क में किसी प्रकार का कोई कचरा नहीं रहेगा। तो कचरा नहीं रहेगा तो आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा, सर्दी जुकाम नहीं होगा तो आपको ऑपरेशन नहीं पड़ेगा, आपको ऑपरेशन नहीं पड़ेगा, सर्वर शक्ति ऑपरेशन नहीं पड़ेगा। जब सर्वर शक्ति ऑपरेशन नहीं पड़ेगा तो ब्रेन भारी नहीं होगा। जब ब्रेन भारी नहीं होगा तो हमारी किसी प्रकार दिक्कत नहीं होगी, मन शांत रहेगा, कोई भी किसी प्रकार का डिप्रेशन नहीं रहेगा। जिनको निद्रा नहीं आती उनके लिए भी लाभकारी है, जिनकी मेमोरी पावर वीक हो जाती है उनके लिए लाभकारी है, जिनको साइनस की समस्या रहती है, बार बार नोजी आती रहती है, रोटी निकलती रहती है, बहती रहती है, वो सही नहीं होती, उनके लिए बहुत लाभकारी है, उनके लिए रामबाण है। जिनको सर में दर्द रहता है, माइग्रेन का प्रॉब्लम है, साइनस की समस्या है, एंजाइटी की प्रॉब्लम है, वो सबके लिए लाभकारी है। जिन लोगों की आंखों की रोशनी तक जा रही है उनके लिए भी लाभकारी है, क्योंकि उनकी जो आंखों का रोशनी है वो केवल और केवल नजरे से जो जमना हो जाता है पीछे कोर्निया के पीछे, जब आंखों के पीछे जम जाता है, उससे हमारी आंखों की रोशनी तक चली जाती है। तो उसके लिए ही हम वीडियो बना रहे हैं। ये हमारी जल नीति कम से कम आपके लिए 15 रोगों को कवर करती है। गले से नीचे के जितने भी रोग होते हैं, कफ, खांसी, बुखार, चली, एनर्जी, इस सब को कवर करती है। तो इसी में हम एक पोर्ट में पानी लेंगे और पोर्ट में पानी लेने के बाद पानी ले लिया हमने, इस पोर्ट को पूरा भर लिया है। इतना गर्म होना चाहिए कि हमारी उंगली सहन कर ले, इतना पानी गर्म होना चाहिए कि उंगली हमारी सहन कर ले, उससे ज़्यादा गर्म ना ले, क्योंकि अन्यथा अगर गर्म डालेंगे तो अंदर की खाल गुदा जो है नाजुक होता है, वो किसी प्रकार से इन्फेक्टेड हो सकता है, इसीलिए आपको लेना है। दूसरा, उसमें बैठने का प्रोसीजर देखिए, बैठ कर सकते हैं, खड़े होकर कर सकते हैं, यानी कि इस आसन काक आसन में बैठना है। और काक आसन में बैठने से आपकी दिक्कतें जो होती हैं वो सब खत्म हो जाएंगी। इसी कारण से आपकी समस्याओं का निजात मिलेगा। और इसको लगाएंगे, देखिए कैसे। ये हमने पोर्ट ले लिया है और अपनी थोड़ा गर्दन को झुकाइए, मुख को खुलकर रख देंगे, सांस को मुख से लेंगे, ना कि नासिका से। अगर नासिका से लेंगे तो ब्रेन में पानी जाएगा, ब्रेन में पानी जाएगा तो आपको सर नजला और बढ़ सकता है, इसलिए, और सर का दर्द बढ़ सकता है, इसलिए मुख को खुलकर रखें। और मुख को खुल रखें, मुख से सांस लेंगे तो आसानी से पानी नासिका से, दूसरी नासिका से अपोजिट से, जो नासिका खुली हो पहले उससे लेंगे। अगर नासिका बंद है तो उससे पानी ना निकलेगा, पहले इसका अभ्यास कर लीजिए। जो नासिका खुली है उसकी तरफ से पानी डालेंगे। तो ऐसे हमने इसको लगा लिया है और देखिए पानी स्टार्ट हो चुका है। आप देख रहे होंगे ये आप नासिका से सांस बुना लें। अभी जब तक आप पानी पूरा नहीं निकाल दें, पूरा आपको क्या करना है, हथेली का यूज करना है। यहाँ पर हथेली का यूज कैसे करेंगे, मुख से सांस लेंगे और नासिका से छोड़ेंगे झटके के साथ। जो पानी थोड़ा बहुत अंदर गया है सर में वो सब बाहर निकाल दें, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। ये सब कचरा बाहर हो चुका है।
और जो लोग पहली बार करते हैं उसका थोड़ा हमारा पानी ऐसा लगता है कि हमारे ब्रेन में लग रहा है, वो लगता नहीं है, वो साफ़ होता है कसरत से। एकदम साफ़ होने से दिक्कतें खत्म हो जाती है, जो किसी प्रकार की समस्या होती है वो सब खत्म हो जाती है। और इसमें थोड़ा गुनगुना पानी में नमक भी डाल करके, जिससे कि हमारी पानी जब नाश्ता में डालें तो हमारा अंदर पानी जो स्किन के नसों के अंदर ना जाए, ब्रेन के अंदर जाता है तो कोई हमारी दिक्कत ना हो। सेंधा नमक का यूज करें, एक चुटकी सेंधा नमक कम से कम 1 लीटर पानी में डालें, जिससे आपका मस्तिष्क में पानी जाएगा तो आपकी नसें मसल्स पानी नहीं पिएंगी और कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट इसी का अभ्यास अपोजिट साइड से करेंगे। वीडियो को पूरा देखकर लंबा जाने वाला है। अब अपोजिट साइड से लगाएंगे। मुख से सांस लेते रहिए। अब मुख से सांस लेंगे और नासिका से छोड़ेंगे। अभी नासिका से सांस को नहीं देंगे, ब्रीदिंग को नहीं करेंगे, एक्सेल नासिका से करेंगे, इनहेल मुख से करेंगे, जिससे कि आपका जो पानी है वो सब निकल जाए नासिका के माध्यम से। वही हथेली का यूज करेंगे, हथेली फिर से यूज करेंगे। इस हथेली को लेंगे पहले, कुछ नहीं निकल रहा, क्योंकि ये मैंने इसका अभ्यास करता रहता हूँ। इसका अभ्यास करने से आपकी नासिका कोई भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, सांसों की समस्या में दिक्कत नहीं होगी, नासिका भी बंद नहीं होगी, मांस नासिका में बढ़ जाता वो भी नहीं बढ़ेगा, साइनस की समस्या नहीं होगी, आपके लिए बहुत ही लाभकारी होने वाला है। इसके बाद आपको करना है कपालभाति। कपालभाति में आप झटके से बारी को छोड़ेंगे और थोड़ा बहुत पानी जो गया होगा अंदर वो सब बाहर हो जाएगा। कैसे करना है कपालभाति? इसके बाद कपालभाति जरूर करें। जब कपालभाति हम इसका अभ्यास करेंगे तो आपके लिए सारा पानी खत्म हो चुका होगा। तो देखें कैसे यहाँ बैठ जाएंगे, स्पान सीधी गर्दन सीधी कर, और पद्मासन बैठेंगे, सिद्धासन बैठे, सुखासन बैठ सकते हैं। तो यहाँ पर कपालभाति सब पानी बाहर हो चुका है। तो ये था मेरा आज का सेशन वीडियो जलनेति का। जलनेति के बाद जो अगला सेशन रहेगा मेरा वो रहेगा रबड़ नेति का। रबड़ नेति के बाद एक दिन मैं सूत नेति बताऊंगा, सूत नेति का भी बताऊंगा। तो सारी क्रिया है मैं इसके माध्यम से, वीडियो के माध्यम से आपको पहुंचाऊंगा, सारे फायदे बताऊंगा। ये हमारी जो जलनेति है इसका हम सप्ताह में 2 बार अभ्यास करेंगे, तो आपको किसी प्रकार का बीमारी नहीं होगी, क्योंकि मौसम इन्फेक्शन नहीं होगा, वायरल इन्फेक्शन नहीं होगा। जो इन्फेक्शन जो हमारे सांसों के साथ होता है, वायु के साथ हमारी नासिका हो जाता है, मौसम बदलता वैसे ही में सर्दी जुकाम चालू हो जाता है, खांसी हो जाती है, बलगम आने लगता है, कफ फेंकने लगते हैं, तो ये सारी समस्या आपको नहीं होगी। इसीलिए कहते हैं कि जलनेति का भी ये अभ्यास करिए। आप भी इसे अभ्यास करेंगे तो आगे चल के आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे, क्योंकि ये सारी ब्रेन को एकदम कचरे को साफ करता है। इसीलिए कहते हैं ये जो है करना बहुत जरूरी है, कंपलसरी है। आप इसका अभ्यास करते रहिए और करने से आपका जो लाभ होंगे आप देखकर हैरान रह जाएंगे। इसलिए कह रहे हैं कि आप इस 1500 बीमारियों को दूर कर सकते हैं इस जलनेति के माध्यम से मात्र। मैंने एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, लेकिन लोगों ने उस वीडियो को देखा नहीं, इग्नोर किया। इसलिए कह रहे हैं इस वीडियो को पूरा देखिए, और वीडियो को पूरा देखते हुए इसको देखेंगे वीडियो को, इसमें लाभ क्या है, बेनिफिट क्या है, इसके सारा मैंने डिफाइन किया है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद सभी को। सभी भाइयों को सादर प्रणाम। आज मैं एक वीडियो लेकर के आ गया हूँ। इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं जलनेति का अभ्यास बताऊंगा। जलनेति का अभ्यास करने से हमारे लिए क्या क्या रोगों से छुटकारा पाते हैं, पूरा वीडियो को देखें और पूरा जानें कि किस किस रोग से हमारा निजात है। तो इस वीडियो में
जल नीति का अभ्यास एक वो अभ्यास है जिससे अपने हम ब्रेन की सफाई करते हैं, नासिका की सफाई करते हैं, दिमाग की सफाई करते हैं। यानी कि अपने आज का मौसम बदल रहा है और मौसम के अनुसार हमारी बॉडी का संतुलन भी बिगड़ रहा है। तो उस संतुलन को बनाए रखने के लिए जो हमारे लिए सर्दी, जुकाम, खांसी, आवाज़ बदलना, ये बहुत सारी समस्या हैं, आँखों की रोशनी तक जाती है, क्योंकि ये गंभीर समस्या हैं और गंभीर सामान्य समस्या से लेकर के एक गंभीर समस्या का रूप ले लेती हैं। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए हमने एक अभ्यास करेंगे जलनेति का, और जलनेति का अभ्यास समझना है। पहले करना क्या है, क्या क्या लेना है, समझना है। सबसे पहले आपको, अगर आप किसी ऐसी जगह कर रहे हैं, खुले में कर रहे हैं तो कोई बात नहीं। अगर ऐसी जगह कर रहे हैं जहाँ पानी का निकास नहीं, तो पहले कोई बाल्टी वगैरह ले लें, जिससे कि अपने उसको नीचे लगा लें और जो पानी गिरेगा नासिका से होते हुए वो देखें। दूसरा, पानी को करीबन 1 लीटर पानी आप लेंगे, गुनगुना बॉयल करके हल्का हल्का पानी को रख लें, और एक पोर्ट होगा, पोर्ट के माध्यम से, ये जो पोर्ट है इसको हम नासिका से लगाएंगे और नासिका से पानी उसके अपोजिट नासिका से निकालेंगे, तो हमारा ब्रेन में जो कचरा जमा हुआ है वो एकदम साफ़ होगा, क्लीन होगा, मस्तिष्क में किसी प्रकार का कोई कचरा नहीं रहेगा। तो कचरा नहीं रहेगा तो आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा, सर्दी जुकाम नहीं होगा तो आपको ऑपरेशन नहीं पड़ेगा, आँखों ऑपरेशन नहीं पड़ेगा, श्रवण शक्ति ऑपरेशन नहीं पड़ेगा। जब श्रवण शक्ति ऑपरेशन नहीं पड़ेगा तो ब्रेन भारी नहीं होगा, जब ब्रेन भारी नहीं होगा तो हमारे लिए किसी प्रकार दिक्कत नहीं होगी, मन शांत रहेगा, कोई भी किसी प्रकार का डिप्रेशन नहीं रहेगा। जिनको निद्रा नहीं आती उनके लिए भी लाभकारी है, जिनको पावर लीक हो जाती है उनके भी लाभकारी है, जिनको साइनस की समस्या रहती है, बार बार नोजी आती रहती है, रोजी निकलती रहती है, बहती रहती है, वो सही नहीं होती, उनके लिए भी तो बहुत लाभकारी है, उनके लिए रामबाण है। जिनको सर में दर्द रहता है, माइग्रेन का प्रॉब्लम है, साइनस की समस्या है, एंजाइटी की प्रॉब्लम है, वो सब के लिए लाभकारी है। जिन लोगों की आंखों की रोशनी तक जा रही है उनके लिए भी लाभकारी है, क्योंकि उनकी जो आंखों का रोशनी है वो केवल और केवल नज़ले से जो जमना हो जाता है पीछे कोर्निया के पीछे, जस्ट आंखों के पीछे जम जाता है, उससे हमारी आंखों की रोशनी तक चली जाती है। तो उसके लिए ही हम वीडियो बना रहे हैं। ये हमारी जलनेति कम से कम आपके लिए 1500 रोगों को कवर करती है। गले से नीचे के जितने भी रोग होते हैं, कफ, खांसी, बुखार, चली, एनर्जी, इस सब को कवर करती है। तो इसी में हम एक पोर्ट में पानी लेंगे और पोर्ट में पानी लेने के बाद पानी ले लिया हमने, इस पोर्ट को पूरा भर लिया है। पोर्ट इतना गर्म होना चाहिए कि हमारी उंगली सहन कर ले, इतना पानी गर्म होना चाहिए कि उंगली हमारी सहन कर ले, उससे ज़्यादा गर्म ना लें, क्योंकि अन्यथा अगर गर्म डालेंगे तो अंदर की खाल गुदा जो है नाजुक होता है, वो किसी प्रकार से इन्फेक्टेड हो सकता है, इसीलिए आपको लेना है। दूसरा, इसमें बैठने का प्रोसीजर देखिए, बैठ कर सकते हैं, खड़े होकर कर सकते हैं, यानी कि इस आसन काग आसन में बैठना है, और काग आसन में बैठने से आपके लिए दिक्कतें जो होती हैं वो सब खत्म हो जाएंगी। इसी कारण से आपकी समस्याओं का निजात मिलेगा। और इसको लगाएंगे, देखिए कैसे। ये हमने पोर्ट ले लिया है और अपनी थोड़ा गर्दन को झुकाइए, मुख को खुल कर रखेंगे, सांस को मुख से लेंगे, ना कि नासिका से। अगर नासिका से लेंगे तो ब्रेन में पानी जाएगा, ब्रेन में पानी जाएगा तो आपको सर नजला और बढ़ सकता है, इसलिए, और सर का दर्द बढ़ सकता है, इसलिए मुख को खोल कर रखें। और मुख को खोल कर रखें, मुख से सांस लेंगे तो आसानी से पानी नासिका से, दूसरी नासिका से, अपोजिट से, जो नासिका खुली हो पहले उससे लेंगे। अगर नासिका बंद है तो उससे पानी ना निकलेगा, पहले इसका अभ्यास कर लीजिए। जो नासिका खुली है उसकी तरफ से पानी डालेंगे। तो ऐसे हमने इसको लगा लिया है और देखिए पानी स्टार्ट हो चुका है।
आप देख ही रहे होंगे। ये आप नासिका से सांस को ना लें अभी, जब तक आप पानी पूरा नहीं निकाल दें। पूरा आपको क्या करना है, हथेली का यूज करना है। यहाँ पर हथेली का यूज कैसे करेंगे, मुख से सांस लेंगे और नासिका से छोड़ेंगे झटके के साथ। जो पानी थोड़ा बहुत अंदर गया है सर में वो सब बाहर निकाल दें, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। ये सब कचरा बाहर हो चुका है। और जो लोग पहली बार करते हैं उसका थोड़ा हमारा पानी ऐसा लगता है कि हमारे ब्रेन में लग रहा है, वो लगता नहीं है, वो साफ़ होता है कचरा। उससे एकदम साफ़ होने से दिक्कतें ख़त्म हो जाती हैं। जो किसी प्रकार की समस्या होती है वो सब खत्म हो जाती है। और इसमें थोड़ा गुनगुना पानी में नमक भी डाल करके, जिससे कि हमारी पानी जब नासिका में डालें तो हमारा अंदर पानी जो स्किन के नसों के अंदर ना जाए, ब्रेन के अंदर जाता है तो वो हमारे लिए दिक्कत ना हो। सेंधा नमक का यूज करें। एक चुटकी सेंधा नमक कम से कम 1 लीटर पानी में डालें, जिससे आपका मस्तिष्क में पानी जाएगा तो आपकी नसें मसल्स पानी नहीं पिएंगी और कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट इसी का अभ्यास अपोजिट साइड से करेंगे। वीडियो को पूरा देखें, लंबा जाने वाला है। अब अपोजिट साइड से लगाएंगे। मुख से सांस लेते रहिए। अब मुख से सांस लेंगे और नासिका से छोड़ेंगे। अभी नासिका से सांस को नहीं देंगे, ब्रीथिंग को नहीं करेंगे, एक्चुअल नासिका से करेंगे, इनहेल मुख से करेंगे, जिससे कि आपका जो पानी है वो सब निकल जाए नासिका के माध्यम से। वही हथेली का यूज करेंगे। हथेली फिर से यूज करेंगे। इस हथेली को लेंगे पहले, कुछ नहीं निकल रहा, क्योंकि ये मैंने इसका अभ्यास करता रहता हूँ। इसका अभ्यास करने से आपकी नासिका कोई भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, सांसों की समस्या में दिक्कत नहीं होगी, नासिका कहीं बंद नहीं होगी, मांस नासिका में बढ़ जाता वो भी नहीं बढ़ेगा, साइनस की समस्या नहीं होगी। आपके लिए बहुत ही लाभकारी होने वाला है। इसके बाद आपको करना है कपालभाति। कपालभाति में आप झटके से वायु को छोड़ेंगे और थोड़ा बहुत पानी जो गया होगा अंदर वो सब बाहर हो जाएगा। कैसे करना है कपालभाति, इसके बाद कपालभाति जरूर करें। जब कपालभाति हम इसका अभ्यास करेंगे तो आपके लिए सारा पानी खत्म हो चुका होगा। तो देखें कैसे यहाँ बैठ जाएंगे, स्पाइन सीधी, गर्दन सीधी कर, और पद्मासन में बैठेंगे, सिद्धासन में बैठे, सुखासन में बैठ सकते हैं। तो यहाँ पर कपालभाति सब पानी बाहर हो चुका है। तो ये था मेरा आज का सेशन वीडियो।
जल नीति का। जल नीति के बाद जो अगला सेशन रहेगा मेरा वो रहेगा रबर नीति का। रबर नीति के बाद एक दिन मैं सूत नीति भी बताऊंगा, सूत नीति का धोती भी बताऊंगा। तो सारी क्रिया है मैं इसके माध्यम से, वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाऊंगा, सारे फायदे बताऊंगा। ये हमारी जो जल नीति है इसका हम सप्ताह में 2 बार अभ्यास करेंगे तो आपको किसी प्रकार का बीमारी नहीं होगी, क्योंकि मौसम इन्फेक्शन नहीं होगा, वायरल इन्फेक्शन नहीं होगा। जो इन्फेक्शन जो हमारी सांसों के साथ होता है, वायु के साथ हमारी नाश का हो जाता है, मौसम बदलता वैसे ही में सर्दी जुकाम चालू हो जाता है, खांसी हो जाती है, बलगम आने लगता है, कफ फेंकने लगते हैं, तो ये सारी समस्या आपको नहीं होगी। इसीलिए कहते हैं कि जल नीति का भी एक अभ्यास करिए। आप भी इसे अभ्यास करेंगे तो आगे चल के आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे, क्योंकि ये सारी ब्रेन को एकदम कचरे को साफ करता है ब्रेन। इसीलिए कहते हैं ये जो है करना बहुत ज़रूरी है, कंपलसरी है। आप इसका अभ्यास करते रहिए और करने से आपका जो लाभ होंगे आप देखकर हैरान रह जाएंगे। इसलिए कह रहे हैं कि आप इस 1500 बीमारियों को दूर कर सकते हैं इस जल नीति के माध्यम से मात्र। मैंने एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, लेकिन लोगों ने उस वीडियो को देखा नहीं, इग्नोर किया। इसलिए कह रहे हैं इस वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को पूरा देखते हुए इसको देखेंगे वीडियो को कि इसमें लाभ क्या है, बेनिफिट क्या है, इसके सारा मैंने डिफाइन किया है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद सभी को। साथ